मंकी मैन दिल्ली का एक रहस्यमयी इमेजिनरी डीमन है जिसे 2001 में देखे जाने का दावा किया जाता था। दावों के अनुसार यह सिर्फ रात में निकलता था और लोगों पर अटैक करता था। इसे देखने वाले लोगों का कहना था कि यह 4 फुट लंबा, इसकी बॉडी बालों से ढके हुए, मेटल से बने पंजे और हेलमेट, लाल चमकती आंखें और चेस्ट पर 3 बटन थे। इस रहस्यमय डीमन ने दिल्ली के बहुत से लोगों पर अटैक किया, जिसमें से 2 लोगों की जान भी गई थी, लेकिन इसे कभी पकड़ा नहीं गया और इसकी चर्चाएं भी रहस्यमयी तरीके से बंद हो गई।